ये इसकी पंखड़ी भी। अरे यार, ये हमारा टर्बो चार्जर कभी तो फ्री घूम रहा है, कभी बहुत ही जाम की कंडीशन में चल रहा है। इसकी पंखड़ी भी दिखा टूटी हुई जो घिसी हुई है, इसमें कुछ पंखड़ी घिसी हुई है इसकी। इसको अगर ये हम हाथ से करते हैं रोटेट तो ये थोड़ा जाम सा चल रहा है। और ये देखो टूटी हुई पंखड़ी आएंगी अब, रुक जाओ। ये